हेलो व्यूअर, स्वागत है आपका अपने चैनल फार्मा इंडस्ट्री नॉलेज में। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे उस टॉपिक का नाम है वैक्यूम लीक टेस्टिंग ऑफ स्टीम स्टरलाइजर यानी कि वीएलटी ऑफ ऑटोक्लेव। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि वैक्यूम लीक टेस्टिंग क्या होती है, वैक्यूम लीक टेस्टिंग को कब परफॉर्म किया जाना चाहिए, वैक्यूम लीक टेस्ट के साइकिल के दौरान कौन से फेज होते हैं और वैक्यूम लीक टेस्ट फेल होने के कौन से कॉमन रीजंस होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। व्हाट इज वैक्यूम लीक टेस्टिंग या वैक्यूम लीक टेस्टिंग क्या होता है? वैक्यूम लीक टेस्ट, जिसे कि हम चैम्बर इंटीग्रेटेड टेस्ट भी कहते हैं, एक ऐसा प्रोसीजर है जो हमारे ऑटोक्लेव या स्टीम स्टरलाइजर के चैम्बर और प्लम्बिंग सिस्टम की एयर टाइटनेस को चेक करता है। यह टेस्ट बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इस टेस्ट से हम ये इंश्योर करते हैं कि हमारा स्टरलाइजेशन का जो चैम्बर है वो अच्छी तरीके से सील्ड है और चैम्बर से कोई भी एयर लीक्स नहीं हो रही है, जिससे कि हमारी स्टरलाइजेशन की प्रोसेस को ये लीक कॉम्प्रोमाइज़ कर सके या बाधित कर सके। इस टेस्ट से हम ये भी कंफर्म कर सकते हैं कि ऑटोक्लेव का चैम्बर और प्लम्बिंग सिस्टम प्रॉपरली सील है और स्टरलाइजेशन का जो हमारा प्रोसेस है वो सेफ और इफेक्टिव है। यही रीज़न है कि हम ऑटोक्लेव का वैक्यूम लीक टेस्टिंग करते हैं। व्हेन शुड द वैक्यूम लीक टेस्ट टू बी परफॉर्म? वैक्यूम लीक टेस्ट को कभी परफॉर्म किया जाना चाहिए? वैक्यूम लीक टेस्ट एक क्रूशियल सेल्फ डायग्नोस्टिक टेस्ट है जिससे कि ये इंश्योर होता है कि ऑटोक्लेव का स्टरलाइजेशन साइकिल के दौरान चैम्बर की सील और वॉल से एयर इंटर नहीं हो रही है। इसलिए ये रेकमेंड किया जाता है कि वैक्यूम लीक टेस्ट को कई सिचुएशन में परफॉर्म किया जाना चाहिए ताकि ऑटोक्लेव की इंटीग्रिटी को इंश्योर किया जा सके। अभी हम कुछ सिचुएशन के बारे में बात करेंगे जिसमें वैक्यूम लीक टेस्ट को परफॉर्म किया जाना ज़रूरी होता है। ड्यूरिंग रूटीन ऑपरेशन में वैक्यूम लीक टेस्ट को वंस इन अ वीक या वीक में एक बार करना चाहिए, जिससे कि हमें पॉसिबल लीक्स के बारे में जानकारी मिल सके। ड्यूरिंग इनिशियल स्टार्टअप में भी हमें वैक्यूम लीक टेस्ट को परफॉर्म करना चाहिए, जिससे कि हमें ऑटोक्लेव की प्रॉपर फंक्शनिंग और वैक्यूम लीकेज के बारे में जानकारी मिल सके। लंबे ब्रेक के बाद, जैसे बहुत दिनों से ऑटोक्लेव बंद है तो उसको चालू करने से पहले वैक्यूम लीक टेस्ट को परफॉर्म करना चाहिए, जिससे कि हमें ऑटोक्लेव की इंटीग्रिटी के बारे में कंफर्मेशन हो जाए। ऑटोक्लेव के मेंटेनेंस के बाद, अगर ऑटोक्लेव में किसी प्रकार का मेंटेनेंस किया गया है जिससे कि हमें ये संभावना लगे कि चैम्बर की इंटीग्रिटी ब्रेक हुई है, तो मेंटेनेंस के बाद में भी हमें वैक्यूम लीक टेस्ट को परफॉर्म करना चाहिए। वैक्यूम लीक टेस्ट को जब हमारे वैक्यूम सिस्टम में कुछ माल फंक्शन हो तब भी ये रेकमेंड किया जाता है कि वैक्यूम लीक टेस्ट को परफॉर्म करना चाहिए। ये माल फंक्शन की अगर हम बात करें तो वैक्यूम जनरेशन का जो सिस्टम होता है, यानी कि वैक्यूम पंप जो होता है, अगर उसमें कोई माल फंक्शन हो या उसका कोई मेंटेनेंस किया गया हो तब भी हमें उसके माल फंक्शन को करेक्ट करने के बाद में ऑटोक्लेव का वैक्यूम लीक टेस्ट परफॉर्म करना चाहिए, जिससे कि हमें ये आइडेंटिफाई हो सके कि वैक्यूम पंप के काम के बाद में कोई लीक ऑटोक्लेव में रह तो नहीं गई है। फेज ऑफ द वैक्यूम लीक टेस्ट साइकिल या वैक्यूम लीक टेस्ट में होने वाले फेजेस कौन से हैं? वैक्यूम लीक टेस्ट की जो साइकिल होती है उसमें सेवरल फेसेस होते हैं जो कि वैक्यूम लीक टेस्ट की साइकिल को डिज़ाइन किए हुए प्रोग्राम में डिफाइन किए होते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो फेस होता है उसे हम इवैक्यूएशन फेस कहते हैं। इसमें स्टरलाइजेशन चैम्बर में जो एयर मौजूद होती है उसको वैक्यूम के प्रेशर की मदद से इवैक्यूएट किया जाता है, इसलिए इस फेस को इवैक्यूएशन फेस भी कहते हैं। वीएलटी साइकिल में दूसरा जो फेस होता है उसे इक्विलाइजेशन फेस या इक्विलाइजेशन टाइम भी कहते हैं। ये इवैक्यूएशन फेज के बाद में एक फेज है जिसमें कि इवैक्यूएशन प्रेशर को 5 मिनट तक होल्ड किया जाता है और इसे स्टेबल होने तक
रखा जाता है। वैक्यूम लीक टेस्ट साइकिल का अगला जो फेज होता है उसे हम मेजरिंग टाइम फेज के नाम से जानते हैं। वीएलटी साइकिल में मेजरिंग टाइम 10 मिनट का होता है। इस टाइम के दौरान इंस्टॉलेशन चैम्बर में प्रेशर इंक्रीज की मेजरमेंट की जाती है और ये हमें डिस्प्ले पर दिखाई देती है। क्योंकि वैक्यूम लीक टेस्ट में प्रेशर जो है नेगेटिव होता है, इसलिए जैसे जैसे अगर एयर चैम्बर में इंक्रीज हो रही है तो ये प्रेशर नेगेटिव से धीरे धीरे पॉजिटिव की तरफ जाना शुरू होता है। वीएलटी में अगला फेज होता है एयरेशन फेज। मेजरमेंट टाइम के कंप्लीट होने के बाद स्टरलाइजेशन चैम्बर को एयरेट किया जाता है, यानी कि उसमें एयर को अंदर छोड़ा जाता है, जिससे कि ऑटोक्लेव का चैम्बर का प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर इक्वल हो जाए और हमारी वीएलटी की साइकिल जो है कंप्लीट हो जाए। वीएलटी साइकिल का अगला फेज होता है टेस्ट रिजल्ट। वैक्यूम लीक टेस्ट साइकिल के एंड में जब हमारा प्रेशर इक्वलाइज हो जाता है तो ऑटोक्लेव के डिस्प्ले पर टेस्ट रिजल्ट आ जाता है और हमें ये डिटरमाइन हो जाता है कि हमारे वीएलटी साइकिल में कितना लीक मिला है, और इसी लीक के आधार पर हमें ऑटोक्लेव में ये डिस्प्ले भी हो जाता है कि हमारी वीएलटी साइकिल विद इन एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया है, यानी कि पास है या फेल है। कॉमन रीजन फॉर वैक्यूम लीक टेस्ट फेल, यानी ऑटोक्लेव में वैक्यूम लीक टेस्ट फेल होने के कॉमन रीजन क्या क्या हो सकते हैं। तो इसका सबसे पहला रीजन ये हो सकता है कि हमारे ऑटोक्लेव में जो डोर गैस्केट फिट हुई होती है वो प्रॉपरली फिट ना हो, यानी कहीं से साइड से या किसी अन्य पोर्शन से जो गैस्केट है वो थोड़ी सी ओपन हो। दूसरा रीजन है कि हमारी जो डोर गैस्केट है वो डैमेज है या उसमें कोई पिन होल हो या वो स्लाइटली डैमेज हो। तीसरा रीजन है कि जब हमने वैक्यूम लीक टेस्ट को साइकिल को चालू किया है उस समय हमारा जो चैम्बर का टेम्परेचर है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो, तो उस केस में भी वीएलटी हमारी फेल होती है। कंडेंसेट या वाटर का एक्यूमुलेट अगर चैम्बर में है तो इसके कारण भी वीएलटी हमारी फेल हो सकती है। इसके अलावा हमारा जो ऑटोक्लेव में ड्रेन होता है उसमें अगर कहीं लीकेज हो या किसी और वॉल में अगर लीकेज हो तो उसके वजह से भी हमारी वीएलटी फेल होती है। इसके अतिरिक्त अगर हमारा चैम्बर जो है प्रॉपरली क्लीन नहीं है तो उसके कारण भी हमारी वैक्यूम लीक टेस्ट जो है साइकिल फेल हो सकती है। ये कुछ रीज़न है जिसको हम वेरीफाई करना है जब भी हम ऑटोक्लेव में लीक टेस्टिंग की साइकिल चालू करें, जिससे कि हमें फॉल्स रिजल्ट ना मिले। इस स्लाइड में इम्प्रॉपर फिटिंग गैस्केट और डैमेज गैस्केट को दिखाया गया है। इससे भी हमारी ऑटोक्लेव की वीएलटी फेल हो सकती है। तो हमें साइकिल चालू करने से पहले प्रॉपरली ऑटोक्लेव का इंस्पेक्शन करना चाहिए, जिससे कि हमारी ऑटोक्लेव की वीएलटी फेल ना हो। आज की हमारी इस वीडियो में हमने वैक्यूम लीक टेस्ट के बारे में बात की। आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको इसमें कुछ सीखने को मिला होगा। वैक्यूम लीक टेस्ट एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोसेस है जो हमारे ऑटोक्लेव को सेफ और इफेक्टिव बनाता है। इससे हम ये कंफर्म कर सकते हैं कि ऑटोक्लेव के चैम्बर और वॉल प्रॉपरली सील है और इंस्टॉलेशन प्रोसेस सेफ और इफेक्टिव है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक बटन पर क्लिक करें, और अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक जरूर करें। धन्यवाद, और हम आपके साथ फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।